हेलो एवरीवन। आज फिर से हम एक इंटरेस्टिंग वीडियो आपके लिए लेकर आए हैं। आज के इस वीडियो में हमारे पास आया है वन प्लस 70 जो कि डेड कंडीशन में है। और ये कैसे हम इसकी ट्रेसिंग करने वाले और कैसे इसकी फॉल्ट फाइंडिंग करने वाले, ये सब आपको पूरी डिटेल में इस वीडियो में हम बताने वाले हैं। तो ये वन प्लस 70 है और ये आया है डेड कंडीशन में। सबसे पहले हम जो है इसे अपनी डीसी मशीन पे लगा कर देखेंगे कि इसकी कंडीशन क्या है, ठीक है। फिर इसके बाद हम आगे डिसाइड करेंगे कि हमें किस तरीके से ट्रेसिंग करनी है। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं, ये बोर्ड एकदम फ्रेश कंडीशन में, अभी तक ओपन भी नहीं किया है, यानी जस्ट मैंने इसे खोल कर रखा हुआ है। और आपके सामने जो है इसकी फॉल्ट फाइंडिंग करने वाला हूँ मैं। तो इसका बोर्ड भी निकाल के आपको बता देता हूँ कि ये एकदम फ्रेश कंडीशन में है। तो ये देखिए, इसका बोर्ड मैंने निकाल लिया और आप देख सकते हो एकदम फ्रेश कंडीशन में। पीछे की बस ये शील्ड निकली हुई है, आप देख सकते हो, ठीक है। और इस पर कोई भी तरीके का किसी भी तरीके का काम बिल्कुल भी नहीं हुआ है, ठीक है। तो अब मैं इसे जो है आपको डीसी पे लगा कर दिखा देता हूँ कि इसकी कंडीशन क्या है और किस तरीके से हम इसकी ट्रेसिंग और इसे किस तरीके से हम रिपेयर करेंगे। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो अभी आपको स्क्रीन पे हमारी डीसी मशीन दिखाई दे रही होगी और आप देख सकते हो ये वही फ़ोन है, ठीक है। अब इसे मैं डीसी पे कनेक्ट करके आपको बताता हूँ कि हमारा फ़ोन जो है वो किस कंडीशन में है, ठीक है। ओके, तो ये देखिए मैंने अपना डीसी कनेक्टर लिया, इसे मैं लगा रहा हूँ, ठीक है। और आपके स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रहा होगा, अब मैं पावर की प्रेस कर रहा हूँ। तो आप देख सकते हो ये 139 तक गया, पावर की छोड़ दिया और स्टक है, ठीक है। आप देख सकते हो मैंने पावर की छोड़ दिया है और ये फ़ोन जो है ये 139 पे स्टक है, ठीक है। तो अब हमें इस पर किस तरीके से काम करना होगा वो चीज़ मैं आपको बताता हूँ, और कहाँ पर इसका फॉल्ट होगा वो भी चीज़ मैं आपको बताता हूँ। और 101% जो है ये फ़ोन हमारा सक्सेस होगा, ठीक है। तो आप देख सकते हो मैंने पावर की भी छोड़ दिया है और हमारा फ़ोन जो है वो 139 पे स्टक है, ठीक है। तो चलिए हम इसे रिपेयर करना स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि हमने देखा कि हमारा फ़ोन जो है वो 139 पे स्टक था, ठीक है। तो वो 139 पे स्टक है, इसका मतलब ये है कि इसका डबल डेकर का प्रॉब्लम है, यानी इसका डबल डेकर हमें रिबॉल्व करना होगा, ठीक है। तो डबल डेकर रिबॉल्व करना हम स्टार्ट कर रहे हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हो मैं जो ये शील्ड निकाल ले रहा हूँ, जिससे एकदम सेफली निकालनी होगी हमें, जिससे कि हमारे प्रिंट वगैरह डैमेज ना हो। तो अब जो है हम इसका डबल डेकर रिबॉल्व करना स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि हमारा फ़ोन जो है वो सक्सेस होता है कि नहीं, ठीक है।
ओके, तो फाइनली हमारा रिबॉलिंग जो है वो कंप्लीट हो चुका है। आपको पूरा वीडियो मैंने आपको बता दिया है कि किस तरीके से हमने डेड फ़ोन को ट्रेस किया और उसे किस तरीके से रिबॉल किया। रिबॉलिंग का ही प्रॉब्लम था, तो आप देख सकते हो ये वही मदरबोर्ड है जो जिस पे कि हमने काम किया हुआ है, और ये इस साइड से पूरी तरीके से फ्रेश पड़ा हुआ है। ठीक है, अब हम इसे जो है अपने फ़ोन में लगा कर देखते हैं कि हमारा फ़ोन जो है वो ऑन कंडीशन में आया है या नहीं। ठीक है, तो ये फ़ोन बोर्ड में जो है लगा देता हूँ, और इसका बैटरी जो है ये डिस्चार्ज है, 2.7 ही चार्ज है, तो इसे बूस्ट करना होगा मुझे। तो हम जो है डीसी मशीन पे लगा के आपको ऑन करके बताते हैं कि हमारा जो रिपेयरिंग है वो सक्सेसफुल हुआ है कि नहीं। ठीक है, तो ये मैंने अपनी डीसी मशीन लगा दी, और इसके बाद मैं अपना पावर की प्रेस करता हूँ और देखते हैं हम हमारा फ़ोन ऑन होता है कि नहीं। तो आप देख सकते हो हमारा फ़ोन जो है वो टोटली मीन्स टोटली तो नहीं, फर्स्ट लोगों पे तो आ ही गया है। तो हम देखते हैं कि ये पूरा स्टार्ट होता है कि नहीं, क्योंकि कभी कभी क्या होता है कि ये फर्स्ट लोगों पर ही अटक जाता है, ऐसा भी होता है। तो हम इसका पूरा ऑन होने का जो है वेट करेंगे, अच्छी तरीके से ये पूरा ऑन होता है कि नहीं वो भी हम चेक कर लेंगे। ठीक है, तो इसी के साथ साथ मैं आपको बताना चाहूँगा कि हमारे क्लासेस भी चलते हैं, ऑनलाइन क्लासेस चलते हैं, और जल्दी जो है हमारे ऑफलाइन इंस्टीट्यूट भी लॉन्च होने वाला है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो आपको स्क्रीन पे नंबर दिखाई दे रहा होगा ऑनलाइन क्लासेस के लिए, यानी आप घर बैठे बैठे ही ये काम मदरबोर्ड का काम जो है आप घर बैठे बैठे ही सीख सकते हो, अपने शॉप पर ही सीख सकते हो। तो आप देख सकते हो हमारा फ़ोन जो है वो सेकेंड लोगों पे चला गया है, और ये फ़ोन जो है वो अच्छी तरीके से ऑन हो रहा है, यानी हमारा रिपेयरिंग जो है वो सक्सेसफुल हो चुका है। तो स्क्रीन पे जो आपको नंबर दिखाई दे रहा होगा उस पर आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हो, और जो भी बैच चल रही होगी या आगे जो हमारी बैच आएगी उसकी डिटेल आपको उस व्हाट्सएप पे जो है मैं आपको बता दूंगा। ठीक है, तो आप देख सकते हो हमारा फ़ोन जो है वो ऑन हो रहा है। इसे हम पूरा ऑन होने देते हैं, यानी हमें समझ में आ जाएगा कि हमारा 100% फ़ोन पूरा ऑन हो रहा है कि नहीं। ये देखिए, आप देख सकते हो हमारा फ़ोन जो है वो टोटली ऑन हो चुका है, और हमारी रिपेयरिंग जो है वो सक्सेसफुल हो चुकी है। ठीक है, तो आप देख सकते हो इमरजेंसी कॉल भी आ गया और ये टाइप भी हो रहा है। तो हमारा फ़ोन जो है वो 101% ऑन हो चुका है। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू वेरी मच, मिलते हैं हम अगले वीडियो में।